रुपये 1000 रुपये 1100 रुपये 1100 रुपये 1100 एक महीना कर हाँ 2 कर तक पूरे बोलो 500 600 700 800 800 रुपये 200 रुपये 200 रुपये जाने भाई 200 रुपये 200 रुपये हाथ छोड़ो 200 रुपये 900 रुपये के नाम लिखो ना प्लेट की तो 500 600 बोलो 5 रुपये 6 रुपये 7 रुपये 7 रुपये बोलो 15 रुपये 16 रुपये 17 रुपये 18 रुपये 19 रुपये 20 रुपये एक पारा हुआ एक मक्का भी 2 बीबी चलो बेरा ले ये 3 तक है सर बोलो 20 रुपये 21 22 रुपये शीशल 11 रुपये बोलो 20 रुपये 21 22 22
ರೂಪಾಯಿ 22 ರೂಪಾಯಿ ಹಾಕಿ ಬಿಡಬೇಡ व्यापार कर 2 डबल एकशे एक एरंड ಆ ಚಲ ಬೇರಾಲೆ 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 ಇಟ್ಟು ಮತ್ ನೋಡ ये 10 8 बच्चे तक आठ है आईकी काट लेना ಮಾಮೂಲಿ हमारे 36 मेरे 36 ರೂಪಾಯಿ अरे हुली 36 ರೂಪಾಯಿ 37 ರೂಪಾಯಿ बाबू को 36 ರೂಪಾಯಿ लीजिए सबको कहीं को ये नहीं ये अच्छी नहीं ये कैसे है ये एचएम 32 रुपये 32 ರೂಪಾಯಿ 33 ರೂಪಾಯಿ 35 ರೂಪಾಯಿ 36 ರೂಪಾಯಿ 37 ರೂಪಾಯಿ 38 ರೂಪಾಯಿ ಆ ಚಲೋ ಬೇರಾಲೆ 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 ರೂಪಾಯಿ ವ್ಯಾಪಾರ ನಾಳೆಗೆ ನೋಡ್ರಿ ನಾಳೆ